वीडियोज़ आप में से बहुत सारे लोग मुझसे ये सवाल करते हैं कि कुछ टिप्स आप बता दें जो कि हमारी खुश्क खांसी को दूर करने में मदद करें। देखिए, आपने क्या करना है कि आपने 6 खजूर डालनी है 1.5 लीटर ऑफ वाटर में, और उसके बाद हर दिन आपने क्या करना है कि 3 कप्स, कितने 3 कप्स आपने पीने हैं डेली बेसिस पर। ये आपको खुश्क खांसी के दूर करने में मदद करेगा। थैंक्स। मज़ीद वीडियो के लिए फॉलो करें। थैंक यू।